हेलो फ्रेंड्स, हमारे पास ये है मर्सिडीज गाड़ी। इस गाड़ी में प्रॉब्लम है सस्पेंशन की। ये सुनो आवाज़। देखो माइनर की आवाज आती है, माइनर आवाज। ये देखो कितनी आवाज़ आ रही है गाड़ी के अंदर। ये देखो इसको चेक करेंगे क्या दिक्कत है क्या नहीं इस गाड़ी के अंदर। इसके बाद चेक करो पहला आवाज़। ये सब कुछ बाहर से इस तरह का लुक है इसका। फ्रेंड्स, हमारी मर्सिडीज खुल चुकी है। ये सस्पेंशन, इसका शॉकर दर्द है गाड़ी के। ये शॉकर बड़े इसके, जो सुंदर आवाज आ रही है। इंजन कुछ इस तरह की कंडीशन। ये इसके शॉकर है, सस्पेंशन आरम, ये बुश कटे हुए इसके। देखो ये बुश कटे हुए इसके। गाड़ी शुरू करते हैं। ये नीचे इस तरह कुछ कंडीशन है इसकी। और भी हो रही है गाड़ी। डलवा चुके हैं इसके अंदर चिमटे के बुश। तो इसको फिट करेंगे। हो चुके हैं हमारे चिमटे फिट इसके। इसको फटाफट कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट करके टाइट रुई मार के चेक करते हैं इसको। फिट आउट करेंगे इस गाड़ी को। गाड़ी हो चुकी है हमारी कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।